हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू स्टडी टुगेदर। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम प्रीवियस ईयर जीके एंड जीएस पेपर का पार्ट डिस्कस करने वाले हैं। एंड फ्रेंड्स, अगर आप इस वीडियो का प्रीवियस पार्ट देखना चाहते हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप उस लिंक पे क्लिक करके देख सकते हैं। एंड फ्रेंड्स, अगर आप एनटीपीसी एंड रेलवे एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आपको डेली एनटीपीसी एंड रेलवे का वीडियो मिल जाएगा। ओके, सो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, द प्लानट मार्स इज ऑल्सो नोन एज द। फ्रेंड्स, मंगल ग्रह और कौन सी नाम से जाना जाता है? फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, रेड प्लैनेट। ओके फ्रेंड्स, मंगल ग्रह को रेड प्लैनेट कहते हैं। एंड फ्रेंड्स, ब्लू प्लैनेट अर्थ को कहते हैं। ओके एंड फ्रेंड्स, मर्क्यूरी को मतलब बुध को स्विफ्ट प्लैनेट कहते हैं, क्योंकि ये बहुत तेजी से सूर्य को परिक्रमा करता है। ओके एंड फ्रेंड्स, सैटर्न मतलब शनि को रिंग प्लैनेट कहते हैं। ओके, रिंग प्लैनेट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द कॉमन नेम ऑफ द सॉल्यूशन ऑफ कैल्शियम हाइड्रोक्साइड? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का कॉमन नेम क्या है? ऑप्शन में है लाइम वाटर, डाइट सोडा, सॉल्ट सॉल्यूशन एंड विनेगर। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लाइम वाटर। ओके, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का कॉमन नेम है लाइम वाटर, मतलब चूना पानी। ओके एंड फ्रेंड्स, लाइम वाटर एक बेस है। एंड फ्रेंड्स, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला क्या है? CaOH2। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नर्स वार्ड देन टीचर। फ्रेंड्स, वार्ड किसको कहा जाता है? हॉस्पिटल का एक सेपरेट रूम को वार्ड कहा जाता है। ओके फ्रेंड्स, नर्स कहाँ पे ड्यूटी करता है? वार्ड पे। देन फ्रेंड्स, टीचर कहाँ पे ड्यूटी करता है? क्लास में। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ओके, यहाँ पे क्लास हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्माइलिंग बुद्धो हुआ द कोड नेम फॉर। फ्रेंड्स, स्माइलिंग बुद्धो किसका कोड नेम था? फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ओके, पोखरान 1 न्यूक्लियर टेस्ट कंडक्टेड बाय इंडियन इन 1974। मतलब 1974 में पोखरान से जो न्यूक्लियर टेस्ट हुआ था उसका कोड नेम था स्माइलिंग बुद्धो। ओके एंड फ्रेंड्स, 1998 में पोखरान से जब दूसरी बार न्यूक्लियर टेस्ट किया गया था उसका कोड नेम था शक्ति। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जंतर मंतर इन दिल्ली इज हिस्टोरिकली इंपोर्टेंट फॉर। दिल्ली में जंतर मंतर ऐतिहासिक रूप में कौन सी कारण के लिए महत्वपूर्ण है? फ्रेंड्स, जंतर मंतर एक ऑब्जर्वेटरी है जो कि 1724 में जयपुर की राजा जय सिंह ने बनाई थी। ओके एंड फ्रेंड्स, ये सूर्य, चंद्रमा और अन्य ग्रह जैसी आकाशीय पिंडों का समय और गति को भविष्यवाणी करने में मदद करता है। ओके, सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी। ओके, ये हो जाएगा हमारा आंसर। फ्रेंड्स, जंतर मंतर एक एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी है जो कि दिल्ली में स्थित है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत स्टेज एमिशन स्टैंडर्ड्स रेफर्स टू। फ्रेंड्स, भारत स्टेज एमिशन स्टैंडर्ड जिसको एक शॉर्ट फॉर्म में BSES बोलते हैं, ये किसको रेफर करता है, मतलब ये किसको सूचित करता है? फ्रेंड्स, BSES भारत सरकार द्वारा अतिरिक्त दहन इंजन और स्पार्क इग्निशन इंजन उपकरण से वायु प्रदूषक को रेगुलेट करने के लिए एक एमिशन स्टैंडर्ड है। ओके, मतलब उत्सर्जन मानक है। ओके, सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, व्हीकल पॉल्यूशन। BSES रेफर्स टू व्हीकल पॉल्यूशन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मल्टीटास्किंग सिस्टम स्पेसिफिकली रेफर्स टू। फ्रेंड्स, मल्टीटास्किंग सिस्टम विशेष रूप से किसको रेफर करता है, मतलब किसको इंडिकेट करता है? फ्रेंड्स, यहाँ पे ऑप्शन है मोर देन वन यूजर, मोर देन वन प्रोसेस, मोर देन वन हार्डवेयर एंड मोर देन वन IP एड्रेस। मतलब मल्टीटास्किंग सिस्टम का मतलब क्या होता है? फ्रेंड्स, मल्टीटास्किंग एक कंप्यूटर प्रोग्राम है जहां कंप्यूटर हमको एक से अधिक कंप्यूटर कार्य करने के अनुमति देता है। ओके, तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मोर देन वन प्रोसेस। ओके, जहां हम एक से अधिक कार्य कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, यूनियन गवर्नमेंट स्कूल नर्सरी योजना इज अबाउट। केंद्र सरकार द्वारा स्कूल नर्सरी योजना ये किसके बारे में है? फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, क्रिएटिंग एनवायरमेंटल अवेयरनेस इन यंग माइंड्स। फ्रेंड्स, इस प्रोग्राम के जरिए यंग माइंड्स के भीतर ये एक अवेयरनेस क्रिएट किया जाता है। ओके, एनवायरमेंटल के बारे में एक अवेयरनेस क्रिएट किया जाता है। एंड फ्रेंड्स, इसमें कक्षा 6 से 9 छात्रों को शामिल किया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया कैन बी रिमूव्ड फ्रॉम द ऑफिस बाय। फ्रेंड्स, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को कौन निकाल सकता है? इनमें से कौन निकाल सकता है? फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बोथ हाउस ऑफ पार्लियामेंट। ओके, मतलब बोथ राज्यसभा एंड लोकसभा की सहमति से चीफ इलेक्शन कमिश्नर को निकाला जा सकता है। ओके एंड फ्रेंड्स, करेंटली चीफ इलेक्शन कमिश्नर का नाम क्या है? सुनील अरोरा। ओके,
सुनील अरोड़ा जो कि 23rd चीफ इलेक्शन कमिश्नर है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एज पर सेंसस ऑफ इंडिया 2011 द पॉपुलेशन डेंसिटी वाज अबाउट। भारत की 2011 जनगणना के अनुसार जनसंख्या घनत्व लगभग कितना है? फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 382 पीपल पर स्क्वायर किलोमीटर। ओके, मतलब पर स्क्वायर किलोमीटर में 382 पीपल रहते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, शायद मोदी इंटरनेशनल ग्रैंड प्रिक्स गोल्ड चैंपियनशिप इज हेल्ड एवरी ईयर एट। फ्रेंड्स, शायद मोदी इंटरनेशनल ग्रैंड प्रिक्स गोल्ड चैंपियनशिप जो कि एक बैडमिंटन टूर्नामेंट है, ये हर साल कहाँ पे आयोजित होता है? फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लखनऊ। ओके, लखनऊ में बाबू बनारसी दास इंडोर स्टेडियम में ये हर साल अनुष्ठित होता है। ओके, एंड फ्रेंड्स ये एक बैडमिंटन टूर्नामेंट है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेम द फर्स्ट वुमेन टू हेड ए पारामिलिट्री फोर्स। एक अर्धसामरिक बल का नेतृत्व करने वाली पहली महिला का नाम। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अर्चना रामसुंदरम। ओके, अर्चना रामसुंदरम द फर्स्ट वुमेन टू हेड ए पारामिलिट्री फोर्स। फ्रेंड्स, इनको 1 फरवरी 2016 से हेड के रूप से नियुक्त किया गया है। ओके, मतलब पारामिलिट्री फोर्स का हेड के रूप से नियुक्त किया गया है। और नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हु वाज नोन एज बादशाह खान। निम्नलिखित में से किसको बादशाह खान के नाम से जाना जाता है? फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी खान अब्दुल गाफर खान को बादशाह खान के नाम से जाना जाता है। एंड फ्रेंड्स, इनको फ्रंटियर गांधी के नाम से भी जाना जाता है। ओके, इनका जन्म 1890 में उत्तमांजी में हुआ था जो कि अभी पाकिस्तान में है। एंड फ्रेंड्स, इनको गांधी जी का करीबी माना जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, सैफरन इज प्रोड्यूस्ड इन ए लार्ज स्केल इन। केसर का बड़े पैमाने पर कहाँ उत्पादन किया जाता है? मतलब केसर कहाँ सबसे अधिक उत्पादन किया जाता है? फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ओके, मतलब जम्मू एंड कश्मीर में केसर सबसे अधिक उत्पादन किया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, द पॉलिटिकल सिस्टम इन अफगानिस्तान इज नोन एज। फ्रेंड्स, अफगानिस्तान का पॉलिटिकल सिस्टम और कौन से नाम से जाना जाता है? फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ओके, इस्लामिक एमिरेट ऑफ अफगानिस्तान। अफगानिस्तान का पॉलिटिकल सिस्टम को इस्लामिक एमिरेट्स ऑफ अफगानिस्तान भी कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हु वॉन मेजॉरिटी ऑफ द मेंस सिंगल टेनिस ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट इन 2015। किसने 2015 में पुरुष सिंगल टेनिस ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट का अधिकांश भाग जीता है? फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नोवाक डी जोकोविक ने। ओके, नोवाक डी जोकोविक ने 2015 अधिकांश सिंगल टेनिस ग्रैंड स्लैम जीता है। ओके, एंड फ्रेंड्स 2018 में भी नोवाक डी जोकोविक ने अधिकांश टूर्नामेंट जीता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली एडॉप्टेड इंडियन नेशनल फ्लैग ऑन। संविधान सभा मतलब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कब भारतीय राष्ट्रीय ध्वजा को अपनाया? फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 22 अगस्त 1947। ओके, 22 अगस्त 1947 को कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली हमारा जातीय ध्वजा को अपनाया। ओके, एंड फ्रेंड्स कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ये कब गठन किया गया था? ये 6 दिसंबर 1946 को गठन किया गया था। ओके, एंड फ्रेंड्स ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली मतलब संविधान सभा 26 नवंबर 1949 को संविधान को अपनाया, मतलब हमारा कॉन्स्टिट्यूएंट को अपनाया। ओके, एंड फ्रेंड्स हमारा संविधान 26 जनवरी 1950 से लागू हुआ। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हेन मिल्क बिकम सॉर डैश इज प्रोड्यूस्ड। जब दूध खट्टा हो जाता है तो क्या प्रोड्यूस होता है, मतलब कौन सा एसिड प्रोड्यूस होता है? फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लैक्टिक एसिड। ओके, जब दूध खट्टा हो जाता है तो लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस होता है। एंड फ्रेंड्स लेमन में कौन सा एसिड होता है? साइट्रिक एसिड। ओके, साइट्रिक एसिड लेमन में होता है एंड विनेगर में एसिटिक एसिड होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, येलो फीवर इज मेनली ट्रांसमिटेड एमंग ह्यूमंस बाय। पीला बुखार मुख्य रूप से मनुष्य में किसके द्वारा फैलता है, मतलब किसके द्वारा ये एक मनुष्य से दूसरी मनुष्य को फैलता है? फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन है फीमेल मॉस्किटो बाइट। ओके, मादा मच्छर के काटने के वजह से ये बुखार फैलता है। ओके, एंड फ्रेंड्स ये बुखार फ्लावी वायरस की वजह से होता है। ओके, एंड फ्रेंड्स ये बुखार होने से त्वचा से रक्तस्राव एंड किडनी एंड लिवर में सेल का डेथ हो जाता है। ओके, सो फ्रेंड्स ये था प्रीवियस ईयर का कुछ क्वेश्चन आंसर।
फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड डेली एनटीपीसी एंड रेलवे का वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। एंड फ्रेंड्स अगर आप इस वीडियो का प्रीवियस पार्ट देखना चाहते हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप उस लिंक पे क्लिक करके देख सकते हैं। ओके एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।